अभी देखिए आज कारवा हमारा पहुंचा है सोलन, और जहाँ नीचे हम तपती धूप का आनंद ले रहे थे वहाँ यहाँ बारिश का आनंद ले रहे हैं। बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि का आनंद भी प्राप्त हो रहा है और बहुत ही सुहाना मौसम, दिलकश नज़ारा, सोलन का लाइव नज़ारा है। बारिश के साथ ओले पड़ रहे हैं और इस टाइम टाइम हुआ है 5:51। आवाज़